कैसे मैनेज करती हूँ इतने छोटे से किचन में? चलिए बताती हूँ। तो सुबह उठकर अपने योगा और एक्सरसाइज़ किया। जैसे कि अनन्या को लू लग गया आपको पता है, तो रात को उसे दवा पिलाया और सुबह उठाकर नहलाया और नाश्ते में उसे रोटी, जैम और अथर्व को पोहा दिया। ये मेरा छोटा-सा किचन है, यहाँ पे मैं अपना दिन भर का आधा समय यहाँ बिताती हूँ और इस पर मैंने आज एक छोटा-सा वीडियो बनाया है। आप प्लीज़ मेरे चैनल पर जाके उस वीडियो को देखिए और प्लीज़ सपोर्ट करिए। अरे बिल्ली से छुटकारा पाने का थोड़ा तो इलाज बताइए, अब ये हमें परेशान कर रहे हैं।